बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह की दुआ से मैं भी बिल्कुल फिट फाट हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे साउंड इफ़ेक्ट्स के हवाले से। अगर आपका यूट्यूब चैनल है जिस पे आप फ़नी वीडियोज़ बनाते हैं, यानी अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हैं, आप फ़नी वीडियोज़ बनाते हैं अपने यूट्यूब चैनल के लिए और आपको उस वीडियोज़ एडिटिंग में आपको चाहिए साउंड इफ़ेक्ट्स, तो आज की वीडियो आपके लिए है। क्योंकि आज की वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसी वेबसाइट दिखाने वाला हूँ जहाँ से आप कई सारे साउंड इफ़ेक्ट्स आप अपनी वीडियोस के लिए डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। ठीक है गाइस, वहाँ से आप अपनी वीडियोस के लिए जो है कुछ मतलब वीडियो क्लिप्स भी ले सकते हैं। इसके साथ साथ आप जो है मोस्टली जो है मतलब यहाँ से ज़्यादातर लोग वो अपने यूट्यूब चैनल के लिए यहाँ से साउंड इफ़ेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो एंड तक लाजमी देखिए क्योंकि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो गाइस, आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह की मालूमाती वीडियोस लाता रहता हूँ। तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले यहाँ पे मैं आ चुका हूँ गूगल क्रोम के ऊपर और आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं ऑलरेडी यहाँ पे टाइप कर चुका हूँ maxkit.co। सो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं वीडियो है, म्यूजिक है, यहाँ पे साउंड इफेक्ट है। तो गाइस, यहाँ पे हम सिंपली साउंड इफेक्ट्स के ऊपर क्लिक करेंगे। तो गाइस, जैसे ही मैंने उसके ऊपर क्लिक किया, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके सामने कई सारी कैटेगरीज आ चुकी है। यहाँ पे ट्रांजिशन है, नेचर, टेक्नोलॉजी, यहाँ पे आपके सामने है फनी, इसके बाद नोटिफिकेशन और अप टू सॉन। तो यहाँ पे सिंपली हम फनी के हवाले से बात करने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लाफ, कार्टून, हैप्पी और फार्ट। सो लेट्स सी, लाफ हमें चाहिए। बहुत सारे जो कंटेंट क्रिएटर है वो अपने यूट्यूब वीडियोस में कुछ जो मतलब लाफिंग होती है वो ऐड करते हैं, वो ऐड करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ से नीचे आप ड्रैग करेंगे गाइस, तो आप देख सकते हैं एक ये वाला आपके सामने आ रहा है। इसको आप फ्री में यूज़ नहीं कर सकते, ये इसके लिए आपको पे करना पड़ेगा। और जैसे आप नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जितनी भी ऑडियोज़ आपके सामने आ रहे हैं ये सारे के सारे आप बिल्कुल फ्री में यूज़ कर सकते हैं और यहाँ से आप नेक्स्ट पेज पे भी जा सकते हैं। ठीक है ना। तो लेट्स यहाँ से कोई एक मैं आपको सुन के दिखाता हूँ, लाइक ये वाला। आप दूसरा भी देखते हैं, ये इसकी आप यहाँ से ड्यूरेशन भी चेक कर सकते हैं गाइस। आप देखिए 1 सेकंड है। तो गाइस, आप देख सकते हैं यहाँ से जो है आप अपनी मर्जी का कोई भी म्यूजिक जो साउंड इफेक्ट है वो यहाँ से आप ले सकते हैं और आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल इजीली। आप देख सकते हैं। तो गाइज, यहाँ पे आपके सामने ये डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है। सिंपली आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे गाइज तो यहाँ से ऐसे आपकी जो डाउनलोडिंग है वो शुरू हो जाएगी। तो गाइज, आप देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोडिंग मेरी शुरू हो चुकी है और यहाँ से डायरेक्ट आप ये देख सकते हैं मेरी जो ऑडियो है वो यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है। तो गाइज, आई होप कि आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर अपनी राय मेरे साथ कमेंट सेक्शन में शेयर करें और मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाता रहूँ। थैंक यू। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।